શુભ સવાર બાળ મિત્રો, કેમ છો બધા? મજામાં? વાહ ભાઈ વાહ, આજની તો સરસ મજાની ઠંડી ઠંડી સવાર, અને ઠંડી ઠંડી સવારની સાથે ઠંડી ઠંડી મોર્નિંગ હે ને. સો આઈ હોપ તમે આજે બધાએ ઘીવાળી ખજૂર ખાધી હશે, હે ને? ખાધી હતી ને? ઠંડી સામે પ્રોટેક્શન માટે બહુ જરૂરી છે. ઓકે, તો તમારે બધાએ એ ખાવી જોઈએ. ચલો, આજના સ્મોલ સ્ટુડન્ટ્સને હું એક બ્યુટી ટિપ્સ આપું છું. બ્યુટી ટિપ્સ એટલા માટે કારણ કે તમે બી બહુ જ સુંદર બાળકો છો, હે ને? તો તમારે બધાએ શું કરવાનું છે? એવરી ડે, અત્યારે તો તમે બધા ઘરે છો બરાબર, તો તમારે બધાએ મમ્મી પપ્પાને, મમ્મી અથવા પપ્પા જે પણ ફ્રી છે એમને કહેવાનું છે કે ઓલિવ ઓઇલ અથવા તો સરસિયાનું તેલ આવે છે એ તમારે બધાએ ડેલી માલિશ કરવું જોઈએ. નાના બાળકોએ બધાએ એવરી ડે માલિશ કરી અડધો કલાક પછી નહાવું જોઈએ ગરમ પાણીથી સરસ મજાનું. તમારા બધાની સ્કિન તો સોફ્ટ છે જ, પણ ખૂબ સુંદર થઈ જશે. ખૂબ એટલે બહુ જ સુંદર થઈ જશે. તો તમારે બધાએ સુંદર થવું છે ને, બ્યુટિફુલ થવું છે ને, તો આજથી તમે બધા માલિશ કરવાની શરૂ કરી દો. મમ્મી પપ્પાને કહો કે મમ્મી પપ્પા, ઓલિવ ઓઇલ ફિગારોનું આવે છે એ, અથવા તો પછી સરસિયાનું તેલ બરાબર, જો જિસે હમ હિન્દી મેં સરસોં કા તેલ કહેતે હૈ, ઓર ઓલિવ ઓઇલ કો જૈતૂન કા તેલ કહેતે હૈ, હૈ ના? યે દો ઓઇલ એસે હોતે હૈ જિસકી અંદર આપ થોડી સી જ્યાદા નહીં, એકદમ વન પિંચ યાની એક ચપટી જેટલી હલ્દી યાની હળદર મિક્સ કરી અને માલિશ કરશો તો તમારી સ્કિન, તમારા હાડકા યાની કે આપકી સ્કિન, આપકે બોન્ડ બહોત હી સુંદર હો જાયેંગે, બહોત હી મજબૂત ઓર સ્ટ્રોંગ બન જાઓગે, હે ના? ઓર આપકા બોડી ભી સ્ટ્રોંગ બનને લગેગા. અભી તો સારે બચ્ચો કો સ્ટ્રોંગ બનના હૈ, બહોત જરૂરી હૈ, હે ના? ઇસલિયે આપ લોગ યે માલિશ શરૂ કર દીજીએ. ચલો, તો યે છોટી સી બ્યુટી ટિપ્સ કે સાથ આજ હમ શરૂ કરેંગે હમારે ગુજરાતી કા સેશન. ઓર ગુજરાતી કે સેશન મેં હમને પઢ લિયા હૈ અ સે ઔ તક, રાઈટ? હે ના? આજ હમ પઢને જાને વાલે હૈ અમ. અ કે ઉપર છોટા સા ડોટ હોતા હૈ જિસે કહા જાતા હૈ અમ. ક્યા કહા જાતા હૈ? અમ. અમ સે અંગૂઠા, હે ના? અમ સે અંગૂઠા, હે ના? સબકે પાસ હોતા હૈ ના અંગૂઠા, સબકે પાસ ક્યા હોતા હૈ? અંગૂઠા હોતા હૈ, રાઈટ? ફિર અમ સે અંગૂર, અમ સે અંગ. સો અમ સે અંગૂર હિન્દી મેં હોતે હૈ, બટ ગુજરાતીમાં અમ થી અંક, અમ થી અંગૂઠો, અમ થી અંબાડી. અંબાડી મીન્સ ક્યા હોતા હૈ? એક હાથી કે ઉપર રખી હુઈ એક છોટી સી કેબિન જૈસા હોતા હૈ, જિસકે અંદર પહેલે કે જમાને મેં રાજા મહારાજા ભગવાન બેઠતે થે ઓર પૂરા નગર યાની કે પૂરા શહેર ઘૂમને નિકલતે થે વો, ઓર વો ચીઝ જો હૈ વો હાથી કે ઉપર યાની એલિફન્ટ કે ઉપર રખી જાતી થી, હે ના? તો ઉસે કહેતે હૈ અંબાડી, રાઈટ? તો અમ થી અંબાડી, અમ થી અંક, અમ થી અંગૂઠો, થ્રી વર્ડ્સ થાય છે બરાબર. અને હવે આપણે જોઈ લઈએ અમ કેવી રીતના લખાય. આપણને બધાને અજગરનો લખતા આવડે છે બરાબર, અજગરનો લખી અને એની ઉપર માથે ડોટ્સ કરવાનું છે બરાબર. શું કરવાનું છે? આપણે બધાએ અ અજગરનો લખીને માથે ડોટ કરવાનું છે બરાબર. અગેન જોઈ લો, અ અજગરનો અને માથે ડોટ્સ, રાઈટ? અગેન અજગરનો માથે ડોટ્સ, અજગરનો માથે ડોટ્સ, રાઈટ? અમ થી અંક, અમ થી અંક,
अनी माथे डॉट्स दैट कॉल्स अ अम राइट अनी माथे डॉट्स होय एने शू कहेवाय अम अंगूठानो अम अम अंबाड़ीनो अम अम अंगूठानो अम अम अंबाड़ीनो अम राइट अम अंगूठानो अम अम अंबाड़ीनो अम सो लुक एट दिस कितने सारे अम हम लोगों ने लिख दिए हैं है ना सो आप लोगों को भी अ लिखना आता है तो बहुत ही अच्छे से आप ये अम लिख सकते हैं फाइन स्टूडेंट्स अ लिखना आता है तो बहुत ही अच्छे से आप ये अम लिख सकते हैं है ना तो चलो अब हम देखते हैं उसका स्पेलिंग अब देखिए अ के ऊपर डॉट है तो उसको उम बोलते हैं बराबर अम ये अ ऊपर डॉट तो ए यू एम ए यू एम दैट इज अम बराबर अम दैट इज ए यू एम अम राइट ए यू एम अम व्हाट इज द मीनिंग व्हाट इज द स्पेलिंग ऑफ अम ए यू एम अम ए यू एम अम राइट अ के ऊपर डॉट ए यू एम अम ए यू एम अम और अम का स्पेलिंग ए यू एम अम फाइन तो ये हमारा स्पेलिंग हो गया अब हम देखेंगे बुक में कैसे लिखते हैं तो हमें क्या करना है ये सारे जो डॉट्स है उसको हमें ट्रेस करना है क्या करना है सारे डॉट्स को ट्रेस करना है फाइन स्टूडेंट्स तो पहले जो डॉट्स थी उसको हम ट्रेस करेंगे पहले छोटा सा फिर हाफ अ मतलब आधा अ फिर पूरा अ और फिर अ के ऊपर डॉट अम राइट और नीचे सारे अ बनेंगे अ के ऊपर डॉट अ के ऊपर डॉट अ के ऊपर डॉट आप देख सकते हैं देखो धीरे धीरे तो मेरी राइटिंग भी मोबाइल में अच्छी होने जा रही है अरे वाह देखो मैम की राइटिंग भी मोबाइल में अच्छी हो रही है वैसे तो अच्छी ही है पर मोबाइल में अच्छी नहीं थी तो देखो मैम की राइटिंग मोबाइल में अच्छी हो रही है तो आप लोगों को भी आपकी बुक में राइटिंग अच्छी करनी पड़ेगी हाँ फिर ऐसा हो जाएगा कि मेरी राइटिंग अच्छी और आपकी गंदी तो ऐसा नहीं होना चाहिए आपकी राइटिंग मुझसे भी ज़्यादा अच्छी होनी चाहिए है ना तो इस तरह से आपको प्रैक्टिस करनी है चलो तो आगे हम देखते हैं नीचे की थ्री लाइन में अम कैसे लिखना है ओके यस ये थ्री लाइन में हमें अम लिखना है तो हम तीनों की तीनों लाइन में हम डिफरेंट कलर से लिखेंगे राइट तीनों की तीनों लाइन में हम क्या करेंगे डिफरेंट कलर से लिखेंगे तो पहले तो हम पिंक से लिखेंगे बिकॉज एज यू नो पिंक इज़ माय फेवरेट कलर दैट्स व्हाई सो हम लिखेंगे अम राइट अम अंगूठानो अम अम अंगनो अम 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 राइट अम अंगूठानो अम अम अंकनो अम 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 राइट अम अंगूठानो अम अम अंकनो अम नाउ डिफरेंट कलर्स अम अंगूठानो अम अम अंकनो अम अम अंगूठानो अम अम अंक
नो अम अम अंगूठा नो अम अम अंग नो अम अम अंगूठा नो अम अम अंग नो अम अम अंगूठा नो अम राइट. सो स्टूडेंट्स यू कैन सी मेरे भी आज तो ब्रैकेट से बाहर नहीं गए हैं. सो आपको भी ब्रैकेट से बाहर नहीं जाने देने हैं. मेरी राइटिंग भी अच्छी निकले है, आपको भी बहुत अच्छी राइटिंग निकालने हैं. ओके स्टूडेंट्स क्या करना है, अम अंगूठा नो अम अ एंड ऊपर डॉट्स इस तरह से लिखना है. ओके स्टूडेंट्स अब देखते हैं हम नेक्स्ट अह. वाह, अह से दो बुलेट दो वर्ड बनते हैं, अह से नमः और अह दुख. मतलब ये ऐसा लेटर है कि जो ऑलमोस्ट वर्ड के बीच में आता है और उसके पीछे जो प्रनाउंस होता है वो ह का होता है. मतलब एनी पाछर जे प्रनाउंस थाय छे ए ह नो प्रनाउंस थाय छे बराबर. अने अह अह नमः दुख सुख राइट. तो बधानी पाछर जारे ह लागे ने त्यारे अह ए शब्द लागे छे राइट. जो हवे आपणे आ अ लख्यो पाछळ टू डॉट्स लख्यो पाछळ टू डॉट्स થઈ ગયા. ઓકે ધેટ ઇઝ અહ. અ લખી પાછળ ટુ ડોટ્સ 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 અહ. અહ क्या बोलेंगे हम इसको, अह. और अह से नमः, अह से दुख, अह से नमः, अह से दुख. अह से नमः, अह से दुख दो वर्ड बनेंगे राइट स्टूडेंट्स. अह फाइन क्या बनेगा, अह अह राइट. तो अब उसका स्पेलिंग कैसे लिखना है वो देख लेते हैं. सो अह अ के पास ह का जो प्रोनाउंस होता है तो ए एच ए. व्हाट इज द स्पेलिंग ऑफ अह, ए एच ए अह A H A अह. What is the spelling of अह, A H A that is अह right. जैसे कि नमः तो N A M A H. जैसे कि ये spelling है नमः लिखा बराबर नमः तो N A M A H राइट. एन ए एम एच नमः दैट इज नमः. एन ए एम एच नमः फाइन स्टूडेंट्स. सो ए एच ए अह, ए एच ए अह, ए एच ए अह, ए एच ए अह, ए एच ए अह फाइन. अब अह को हम ट्रेस करके कैसे लिखेंगे वो देखते हैं. देख लीजिए पहले तो हमें क्या करना है, डॉट्स को ट्रेस करना है. तो डॉट्स को ट्रेस करने में सबसे पहले अ कैसे दिखेगा, र जैसा राइट. देन फाइन इस तरह से देन पूरा अ बन गया. अब अ के बाद टू डॉट्स फाइन स्टूडेंट्स. दिस इज अह.
आह दिस इज आह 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 फाइन दिस इज आह क्या हो गया ये आह हो गया फाइन स्टूडेंट्स क्या बन गया ये आह अब नीचे देखेंगे हम नीचे की जो थ्री ब्रैकेट है थ्री बॉक्सेस उसमें हम कैसे लिखेंगे सेम लाइक हम डिफरेंट कलर से लिखेंगे देखो धीरे धीरे कितना अच्छे से लिखा जा रहा है तो आपको भी उस तरह से अच्छे से धीरे धीरे अच्छे से लिखना है क्या करना है बच्चों धीरे धीरे अच्छे से लिखना है बहुत ही ब्यूटीफुल राइटिंग अगर आप स्लोली स्लोली लिखेंगे तो आपकी भी राइटिंग अच्छे से आना शुरू हो जाएंगे है ना और मेक श्योर कि आपको ये जो है ऊपर की लाइन को टच करवा के ही लिखना है फाइन नीचे की लाइन को कभी भी गुजराती टच करके लिखा जाता नहीं है हमेशा ऊपर की लाइन को टच करके लिखा जाता है कहाँ लिखा जाता है हमेशा ऊपर की लाइन को टच करके लिखा जाता है राइट दैट इज अह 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 दिस इज अह अह फाइन स्टूडेंट्स सो यू कैन सी हमने कितना इजीली इसको लिखा है ना और जब भी हम बोलते हैं जब भी हम लिखते हैं तो इसको मैं जैसे बोल बोल के आपको लिखना सिखा रही हूँ आपको बोल बोल के ही लिखना है चाहे कोई भी सब्जेक्ट हो जैसे आप बोल बोल के लिखेंगे आपको बहुत ही ईजीली और बहुत ही फास्ट आपको याद रहना शुरू हो जाएगा ओके स्टूडेंट्स सो आपको क्या करना है बोल बोल के ही लिखना है क्या करना है ऑलवेज यू हैव टू राइट विथ स्पीकिंग ताकि वो आपको दिमाग में जल्दी से याद रहेगा क्यों याद रहेगा तो आप लिख भी रहे हैं बोल भी रहे हैं तो लिखने का बोलने का और देखने का तीनों एक्टिविटी एक साथ में होगी है ना जुवानू बोलवानू लखवानू त्रोणे एक्टिविटी एक साथ थशे तो तमने बहुत जल्दी थी याद रहेशे बराबर अने धीमे धीमे अक्षर पण तमारा सारा थता जशे धीरे धीरे आपके हैंडराइटिंग भी अच्छे होते जाएंगे फाइन स्टूडेंट्स तो ये हमने लिख लिया अ और अम राइट आज हमने क्या सीखा अह और अम सो अह से क्या होता है नमः और दुख और अम से क्या होता है अंक अंगूठा और अंबाड़ी चलो उसके स्पेलिंग एक साथ में देख लेते हैं देखिए अगर हम अम लिखते हैं तो अ के ऊपर क्या होता है डॉट होता है और उसका स्पेलिंग क्या होगा ए यू एम ए यू एम अम राइट और हम अह लिखते हैं अह तो उसका स्पेलिंग क्या होगा ए एच ए क्या होगा ए एच ए राइट ए एच ए अह और ए यू एम अम फाइन स्टूडेंट्स ए यू एम अम ए एच ए अह फाइन तो ये दोनों स्पेलिंग आपको आपकी होमवर्क बुक में 5-5 times लिखने हैं और आपकी टेक्स्ट बुक में आपको ये दोनों लेटर अम और अह गुजराती की टेक्स्ट बुक में कंप्लीट करने हैं फाइन स्टूडेंट्स अब दूसरी बात आपको पेज के ऊपर टॉप ऑफ द पेज यू हैव टू राइट टुडेज डेट फाइन 18 December 2020 वो डेट आपको डालनी है फाइन स्टूडेंट्स सो हम मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में
Till then, enjoy your day. Have a nice day. Bye-bye.